हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सबको स्वागत है मेरा न्यू ब्लॉग में। आज हम अपने गार्डन से कुछ हरा सब्जियां निकालेंगे। ये देख सकते हो कौन सा सब्जियां है। ये रहा। तो ये वाला सब्जी हम लोग तोड़ेंगे। कितना सारा निकलता है इसको तोड़ेंगे और इसका सब्जी बनाएंगे। देख सकते हो इतना सारा हो गया है। इसको बोलते हैं खाक्सी। आज हम लोग इसका सब्जी बनाने वाले हैं। कितना सारा फला है देख सकते हो दोस्तों। इसी का सब्जी बनाएंगे। किस तरह से बनाते हैं दिखाएंगे। देख सकते हो इतना सारा तोड़ लिए। और भी तोड़ेंगे। सारा तोड़ लेते हैं उसके बाद दिखाएंगे। देख सकते हो दोस्तों हमको पूरा खाक्सी तोड़ते तोड़ते पूरा ये देख सकते हो ये वाला पत्ता जो छुरछुरिया पत्ता होता है पूरा पैर सब में पूरा खुजलाने लग गया है। यहाँ पर पूरा ये वाला पूरा दगता है, खुजली हो रहा है जो पाँव में थोड़ा सा सड़ जाने से। मुझे पता नहीं था हम सब्जी तोड़ने में। देख सकते हो ये सारा छुरछुरिया वाला पत्ता जो दगता है पाँव सब में, पूरा पाँव सब में पूरा थोड़ा सा सड़ जाने से पूरा खुजली होने लग रहा है। तो हम हड़बड़ी में तोड़ने लग गए। यहाँ पर है, हमको पता नहीं था। पाँव में सड़ जाने से पूरा पाँव सब में खुजली होने लग रहा है। वो देख सकते हो ये सब। तो हम पूरा तोड़ लिए सब्जी। देख सकते हो इतना सारा एक पतीला तोड़ लिए। अभी इसका सब्जी बनाएंगे। किस तरह से बनाते हैं दिखाएंगे आप लोगों को। इतना सारा निकालिए। तो इसको अच्छे से धोएंगे उसके बाद काटेंगे। देख सकते हो दोस्तों हम यहाँ पर आलू को छील लिए। इसको सारा आलू यहाँ पर है और थोड़ा सा इसको अच्छे से छील लेते हैं। उसके बाद यहाँ लेके इसको धो लेंगे उसके बाद काटेंगे। तो चलिए हम इसको पूरा छील लेते हैं उसके बाद अच्छे से वॉश कर लेंगे। ये रहा। देख सकते हो हम इसमें है अच्छे से वॉश कर लिए और इसमें पानी भी है। धो के काटेंगे। तो इसको आप लोग का उधर क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में बताना। हम लोग का इधर इसको खाक्सी बोलते हैं। और ये वाला जंगल सब में होता है। ये वाला मामी जंगल से लेके लाया था और लगाया था। तो हम लोग का इधर इसको खाक्सी बोलते हैं। और ये करेला की तरह ही है लेकिन इसको ये कड़वा नहीं है, मीठा होता है। करेला की तरह कड़वा नहीं लगता। तो इसको अच्छी तरह से कट कर लेंगे पतला पतला छोटे छोटे टुकड़ों में। उसके बाद इसको सब्जी बनाएंगे इस तरह से। इस तरह से देख सकते हो इस तरह से काटेंगे। इस तरह से छोटे छोटे पूरा भुजिया बनाने के जैसे पतला पतला करके काट लेंगे इसको अच्छे से। आलू को भी इस तरह से काट लेंगे। इस तरह से आलू को भी अच्छे से पतला पतला काट लेंगे। तो इसका सब्जी कौन कौन खाया है कमेंट में बताना।
ठीक है दोस्तों, हम पूरा सारा काट लेते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों, हम सारा खक्सी को काट लिए, इतना सारा हो गया। अभी इसको हम सब्जी बनाएंगे। आई मीन भुंजड़ी, करेला को जिस तरह से बनाते हैं सूखा, उस तरह से भुंजड़ी बनाएंगे हम। इसको काट लिए सारा, पूरा एक पतीला वजह से थोड़ा सा भरा नहीं था। तो गांव सब में होता है कि बार खाना बना देते हैं, सुबह का दोपहर का। गांव में क्योंकि बहुत सारा काम होता है तो बार बार खाना बनाने का टाइम नहीं मिलता। तो अभी सुबह के लिए भी हो जाएगा और दोपहर के लिए भी हो जाएगा। तो ये है मेरा इतना सारा खक्सी, 2 टाइम के लिए हो जाएगा। इसको हम अच्छे से अभी बना देते हैं। किस तरह से बनाते हैं दिखाएंगे। तो देख सकते हो दोस्तों, हम यहाँ पर चूल्हा जला लिए। ये देख सकते हो कढ़ाई चढ़ाए, अंधेरा है, लाइट भी नहीं है तो फिर दिखता नहीं है इधर। तो इसको देख सकते हैं, यहाँ पर सब्जी काट के रखे हैं। सब्जी बनाने के लिए यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा चुके हैं। तो हम बनने के बाद ही दिखाएंगे दोस्तों। यहाँ पर अंधेरा में दिख नहीं रहा है। और इधर चूल्हा में इडली बनने के लिए चढ़ा हुआ है, लगभग बन ही गया होगा। दिखाते हैं आप लोग। तो ये रहा, दिख रहा है थोड़ा थोड़ा बन चुका है। इसको उतार लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर सब्जी बनाएंगे। अभी ये देख सकते हो चूल्हा जल गया है मेरा। तो बनने के बाद दिखाते हैं आप लोग। तो देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर हमारा सब्जी हो गया। अंधेरा है, नहीं दिख रहा है, क्या करें। ये देख सकते हो खक्सी का सब्जी हमारा बन गया है। इधर ये देख सकते हो, टेस्टी यामी यामी खक्सी का सब्जी बन चुका है। तो इसको उतार लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों, हमारा खक्सी का सब्जी बन चुका है। धुआं उठ रहा है, देख सकते हो अच्छे से पक चुका है। ये देख सकते हो, हम टेस्ट भी कर लिए, बहुत ही टेस्ट बना है। ये देख सकते हो। हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। अभी शाम का टाइम हो रहा है, 4 बजने जा रहा है। तो हम लोग नहा धो के खाना वाना खा के थोड़ी देर सो के थे और बाबू भी अभी तक सोया हुआ है। ये देख सकते हो, मक्खी परेशान कर रहा है इसको। देख सकते हो बाबू सो गया है। तो थोड़ी देर हम भी सो गए थे। मेरा ये छोटा सा ब्लॉग आप लोगों को पसंद आए तो लाइक शेयर एंड ब्लॉग में न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। बाय बाय, फिर मिलते हैं एक न्यू ब्लॉग के साथ।